But before we begin, let's appreciate the magic of theatre, the stage that transformed the utopic epos. The actors transcend themselves to bring diverse characters to life and to audience were transported and enchanted. Now I would like to hand over to Abhishek sir to enlighten you all with the rules of the skit. So dear participants and team managers, here I am going to say some rules about skits. Please listen to it very carefully. Welcome, Dada. Welcome, Dada. So, the rules for skit, all student participants and team managers. The first rule is only one team per institute will be allowed to participate. Maximum number of 6 participants are allowed to participate in this item. Maximum time allotted for each team is 10 minutes. Please, yaad rakhna, 10 minutes. Use of makeup, drapery, and along with the language of presentation, Hindi or English, on the day of registration. The item will be judged basically on the qualities like theme, work on acting, stagecraft, design, and general impression. So vulgarity or bitter performance in presentation should be avoided. Only innocent satire or humor is expected. Thank you. Before we start with our first performance, I would like to tell the participants and the judges about the rules. There are 3 lights in front of you, green, yellow and red. The green is for the starting of the performance. The yellow is the warning light, will be enlightened after 8 minutes of the performance. And the red is after 10 minutes, which is for disqualification. Thank you. So now, let's begin with the first performance. So here I would like to call upon the stage Kumud and Bhupesh Institute of Nursing, the students from Kumud and Bhupesh Institute of Nursing, jo skit lekar aa rahe. The title of the skit is Slavery, jisko Hindi mein bolte hai Gulami. So you are having 3 minutes if you want to set something on the stage. If you don't need to, then we can start. Ready? Okay, thank you. Best wishes. So participants ready? Okay, your time starts now. तू युद्ध के लिए खड़ा हो, तू युद्ध के लिए खड़ा हो, तू युद्ध के लिए खड़ा
शाहजहां ने अपने प्यार के लिए बनाया था दुनिया का सातवां अजूबा ताज महल जहां डाल डाल पर सोने की चिड़िया करती है बसेरा वो भारत देश है मेरा वो भारत देश है मेरा सोने की चिड़िया यू ब्लडी इडियट तुम्हें कुछ नहीं आता तुम तो हमारे कुत्ते से भी गए गुजरे हो जो सदियों तक अंग्रेजों का गुलाम रहा है जिसने हर नई सल्तनत हर नई संस्कृति को अपनाया है क्या भारत देश में है दे दी हमें आजादी बिना सड़क बिना डाल साबरमती के संत तूने कर दिया कमाल साबरमती के संत तूने कर दिया कमाल रघुपति राघव राजा राम इन गोरी प्रजाति से आजादी दिलाए क्या उस गांधी का भारत देश हमारा है अरे ओ पुष्पा ये देश कल भी हमारा नहीं था और आज भी हमारा नहीं है अरे अरे ये क्या बकवास कर रहे हैं तुम लोग तो देखो ये बात तो थी बीते हुए कल की अब बात करते हैं आज की बाबू मशाय भूखे नंगों को चूसता है बेईमान फिर भी मेरा भारत महान अरे एक तुझे को गिरा कर आगे बढ़ने का है रोजगार फिर भी मेरा भारत महान अरे अरे 100 में से 80 बेईमान फिर भी मेरा भारत महान हमने कभी नहीं थी हम भारतीय हैं और अपने भारत पर गर्व है अरे हम भारत के तो तब कहलाएंगे जब हमने भारत के लिए कुछ किया होगा आप बताओ आपने भारत के लिए कुछ किया है सर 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 मैं बताऊं गुलामी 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 हाय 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 अरे हट रे मुन्ना पहचान गुलामी गुलामी तो बीता हुआ कल था गुलामी तो आज भी है अरे ओ सांबा हम तो 21वीं सदी में जी रहे हैं अंग्रेजों के जाने के बाद हमें सिर्फ आजादी मिली है पर हम आज भी गुलाम हैं। तो देखो ये तो हुई ऊंची ऊंची बातें मगर आपको क्या बताऊं साहब जी अरे हम तो वो भारतीय हैं ना जो अपनी बेजुबान बेटी को पैदा होने से पहले ही मार देते हैं हम तो वो भारतीय हैं ना जो अपने बेटे को पैदा होने से पहले ही उस पर डॉक्टर और इंजीनियर का थप्पा लगा देते हैं फिर भी मेरा भारत महान 100 में से 80 फिर भी मेरा भारत महान मम्मी देखो मैंने अपने घर की नई डिजाइन बनाई है डिजाइन अरे वो देख नेहा मेन के राहुल को 10वीं पास करके फॉरेन चला गया पर इससे क्या फर्क पड़ता है उनको कुछ नहीं आता था बट फॉरेन जाने के बाद एक हॉस्पिटल में काम करता एक होटल में काम करता वही का वही रह गया तो मुझे अपनी स्किल पे फोकस करना है मुझे उनकी बराबरी करनी पड़ेगी मुझे वहां जाकर गुलामी नहीं करनी पर बेटा हमारे सपनों का क्या हमारा भी सपना था तेरे वीजा पर थप्पा लगे थप्पा तो मुझे फॉरेन नहीं जाना तुझे फॉरेन जाना पड़ेगा तुझे जाना पड़ेगा नहीं बस इसी तरह कुचली जाती है इनकी मासूमियत और करियर बन जाता है गुलाम वाह रे पंखी वाह अब हम चले यात्रा पर फ्रांसो जर्मनी की रिसर्च की और मुझे ये कहते हुए बहुत शर्म आ रही है कि हमने अपने पांव पर खुद ही कुल्हाड़ी मार दी देखो भाई एनआरआई तो श्रुति आप हमारे पहनावे के बारे में क्या कहना चाहती है हाँ कुर्ता पजामा स्टाइल फेमस है तो मिस श्रुति आप हमारे पहनावे को आपके देश में पहनना पसंद करेगी पहनावा माय फुट बट इट्स ओके कुर्ता पजामा स्टाइल ओके है बट हमारे लिए तो सूट एंड सूरी है अरे जो विदेश जाते हैं वो पहनावे को देखकर आकर्षित हो जाते हैं और उसे ही अपना लेते हैं इसमें गलती किसकी इसमें गलती वेस्टर्न कल्चर की ना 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 गलती तो उसकी है जो अपने देश के पहनावे को भूलकर दूसरे के पहनावे को अपनाता है उसमें वेस्टर्न कल्चर का क्या दोष दोस्तों हमारी सोच में है दोस्तों हम वेस्टर्न कल्चर की ओर आगे चले जा रहे हैं पहले जमाने में जया ममता और भारती की मूर्ति रहा करती थी और आज उनकी परिभाषा ही अलग है और आज ये दिन आ गया है कि भारत वन पीस पहन के खड़ा है अरे बड़ी दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि हम आज भी गुलामी में सड़ रहे हैं या माइला इसने गलती किसकी रे बाबा पहले हम पातिया धोती और कुर्ता पहनते थे फिर हमने हेयरस्टाइल किया और आज हम पैंट और शर्ट पहनते हैं और आज का युवा अपने इस पहनावे को अपना विकास मानता है
यहाँ भी होगा वहाँ भी होगा अब तो सारे जहाँ में होगा क्या मेरा जलवा जलवा जलवा। अरे बाबू अरे श्याम इसमें गलती किसकी रे बाबा। बच्चे माँ बाप की गुलामी युवा देखा देखी की गुलामी शहर वाले विदेश की गुलामी ऊपर से नीचे तक देश गुलामी में सड़ रहा है। जब तक ये गुलामी खत्म नहीं होगी तब तक हमें नहीं कह सकते कि हमें स्वराज मिला। क्या हम आजाद भारत के हैं? क्या भारत देश हमारा है? पहले हम खाना हाथों से खाया करते थे और आज कांटा और छुरी से खाते हैं। अरे अम्मा मियां पहले हम खाना पित्तल के बर्तनों में खाते थे इससे बीमारी को बढ़ावा नहीं मिलता था और आज हम खाना प्लास्टिक के बर्तनों में खाते हैं और बीमारी को बुलाते हैं। पहले हम खाना खाने से पहले प्रार्थना करते थे और आज सेल्फी। चल बेटा सेल्फी ले ले ले। पहले हम मिट्टी और गिली डंडे से जुड़े हुए थे पर आज हम क्लब और पब में पड़े रहते हैं। ये साली दिमाग की गुलामी खुद चूस जाती है। ये गुलामी से देश कब आजाद होगा? अगर हमने उस गुलामी को खत्म करने का काम आज से शुरू नहीं किया तो हम हमारे आज को बर्बाद कर देंगे। Let's praise this performance and move to the next one. The next up we have A.M. Patel Institute of Computer Science with their topic, Sab Kuch Theek Hai. You have 3 minutes to set up the property. Participants, are you ready? Your performance time starts now. कैसा धोखा दिया
नौकरी वाला वादा कहा पूरा किया, धोखा दिया तूने हमें धोखा दिया। अरे भाई क्या देख रहे हो, कुछ नहीं हुआ, सब कुछ ठीक है। ठीक है रे, ठीक है रे भैया, सब कुछ ठीक है, आओ तुमको दिखाए। ओ भैया, ओ भाभी, आओ तुमको दिखाए क्या क्या ठीक है। ठीक है रे, ठीक है रे भैया, सब कुछ ठीक है। हरिओम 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 हरिओम। जीवन एक माया है, जलावा है, तूने जो कमाया वो कहाँ तेरे काम आया, इसीलिए कहता हूँ बेटा दान दे। ओ बेटा दान दे, दान दे, दान दे, ओ बेटा दान दे। गुरुजी, मेरे बेटे को नौकरी नहीं मिल रही। क्या नाम है आपका? हंसाबेन भरत भाई परमार। क्या? हंसाबेन भरत भाई परमार। ठीक है ठीक है। हरिओम। घी? घी? हाँ घी। तुम्हारे बेटे ने आखिरी बार घी कब खाया था? याद आया, जब वो नौकरी के लिए जा रहा था तब मैंने उसे 2 चम्मच घी के साथ 3 चम्मच शक्कर मिला के खिलाया था। वही कृपा अटकी हुई है। हरिओम। नमक? नमक? मैं कुछ समझी नहीं गुरुजी। हाँ नमक, अब मुझे नमक दिखाई दे रहा है, क्योंकि नमक का रास्ता अलग है और शक्कर का रास्ता अलग। अब जब तुम्हारा बेटा नौकरी ढूंढने जाए 2 चम्मच घी में 3 चम्मच नमक मिला के खिला देना, कृपा बनी रहेगी। बाबा की जय हो। बाबा की जय हो। बाबा, मेरी बहू को संतान प्राप्ति का सुख नहीं है बाबा, राह दिखाइए बाबा, राह दिखाइए। बेटा इन्हें राह दिखाइए। देखो बेटा, तुम्हारी कृपा बड़ी कमजोर है और हमारे बाबा बड़े कृपालु है, तो अब जब अमावस की रात को चांद बादल के पीछे छिप जाए तो तुम अपनी ढकी हुई बहू को हमारे बाबा की खुली हुई झोपड़ी में भेज देना, कृपा बनी रहेगी। पूरे परिवार के साथ आना है बाबा? हाँ हाँ, पूरे परिवार के साथ। तुम्हारी बहू पर भूत प्रेत का साया है, उसे मैं अपने तंत्र मंत्र और यंत्र से एक कर दूंगा। बाबा की जय हो। बाबा की जय हो। हे प्रभु, हरि राम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद, ये क्या हुआ? क्या हुई? अरे ये पुराना हो गया, कुछ नया वाला लाओ। गरमा गरम सीरो, गरमा गरम सीरो, गरमा गरम सीरो। अरे ये नहीं, कुछ ट्रेंडिंग वाला। So beautiful, so elegant, just looking like a wow, just looking like a wow, wow, wow. अरे ये नहीं, कुछ तड़कता फड़कता। मेरे दिमाग में एक लाइन आई है। पको। फिक्स है रे भैया, सब कुछ फिक्स है, आओ तुमको दिखाए क्या क्या फिक्स है। नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडियन आइडल सीजन 17। आप दोनों की आवाज तो बहुत अच्छी है, पर हम आप दोनों में से किसी एक को ही आगे ले जा सकते हैं, बताइए नेहा जी क्या करें? एक काम करते हैं, इनका फैमिली बैकग्राउंड चेक करते हैं। आपका फैमिली बैकग्राउंड क्या है? मेरे पापा का करोड़ों का बिजनेस है और हम करोड़ों में खेलते हैं। ओह, करोड़ों का? यस यस यस। और आपका फैमिली बैकग्राउंड? मेरे पापा की छोटी सी एक पंचर की दुकान है और मेरी माँ घरों का काम करती है। अब क्या करें? प्रोड्यूसर सर से पूछें। हाँ प्रोड्यूसर सर। अरे रुको यार, ये इंडिया फिर से हार गया। वो तो फिक्स ही था। अरे क्या फिक्स था, मेरे तो पैसे डूब गए। वो तो पूरे देश के डूब गए। हाँ तो ठीक है, अब इनका क्या करें वो बताइए। क्या करें का मतलब क्या, पैसे तो कहीं से लाने हैं, इनकी आवाज उठाओ, इनकी स्टोरी टीआरपी तो वैसे ही बढ़ेगी। क्या देख रहे हो, कुछ नहीं हुआ, सब कुछ ठीक है। पता नहीं जी कौन सा नशा करता है, यार मेरा ठीक से वफा करता है। चुन चुन के बेवफाइयों वाले दिन चले गए, आंखों में आंखें डाल के दगा करता है। अरे अंश, तुम मुंबई से कब आया? कल। अरे तू क्या मिस कर रहा है? रोल। रोल? कैसा रोल? अरे अपना तो यही धंधा है, पूरे दिन रोल बनाना और बड़े बड़े एक्टर को रोल देना। ये रोल तो करते हैं, लेकिन इसे बनाते कैसे हैं? अरे देख ऐसे दो का संधा और मेथड एक्टिंग का। अरे ये तो वही है ना जो कॉलेज में मिला था। अरे ये तो गांजा है। अरे अंश, तेरा तो मोए मोए हो क्या? मोए मोए मोए, इसीलिए तो कहते हैं रोल मत बनाओ, रोल मॉडल बनाओ। भला वो कैसे? स्वामी विवेकानंद, महात्मा गांधी, डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर, श्री नरेंद्र भाई मोदी। हाँ
सकते हैं? सब कुछ ठीक है। ठीक है रे, ठीक है रे भैया, सब कुछ ठीक है। ठीक है रे, ठीक है रे भैया, सब कुछ ठीक है। ठीक है रे, ठीक है रे भैया, सब कुछ ठीक है। ठीक है रे, ठीक है रे भैया, सब कुछ ठीक है। ठीक तो जोरदार तालियां हो जाए इस अमेजिंग परफॉर्मेंस के लिए। नाउ लेट मी इनवाइट द नेक्स्ट परफॉर्मर्स फ्रॉम वीएम पटेल कॉलेज ऑफ मैनेजमेंट स्टडीज गणपत यूनिवर्सिटी एंड द टाइटल ऑफ द स्किट इज सोच। सो द कंपनीज द हेल्पर्स ऑफ द टीम वीएम पटेल कॉलेज, you are having 3 minutes if you want to set any property on the stage. Starts now. भले ही श्री राम ने सदियों पहले रावण को मार दिया था, पर वो सोच आज भी जिंदा है। हाय हाय, हाय हाय, हाय हाय। मैं समय हूँ। मेरा जन्म सृष्टि के निर्माण के साथ हुआ। मैं पिछले युगों में भी था, इस युग में भी हूँ और आने वाले सभी युगों में रहूंगा। मैंने युग बदलते देखे पर लोगों की सोच नहीं। बुराई कल भी लोगों की सोच में थी और आज भी है। बदले हैं तो सिर्फ तरीके। नहीं, मेरी बेटी को मत मारो। समझती क्यों नहीं, तेरी बच्ची को मारने से उसे मुक्ति मिलेगी। नहीं, मेरी बेटी को मत मारो, उसका क्या दोष, वो अभी सिर्फ पैदा हुई है। उसे मरना ही होगा, तेरी बच्ची को मारने से ही उसे मुक्ति मिलेगी। तेरी बच्ची को दूध में डुबोकर मारने से ही उसे मुक्ति मिलेगी। नहीं, मेरी बेटी को मत मारो। अरे डॉक्टर साहब, क्या रिपोर्ट आई मेरी बहू की? बधाई हो, आपकी बहू की कोख में बेटी पल रही है। बेटी नहीं चाहिए मुझे, बेटी मुझे बेटा चाहिए, मेरे घर का चिराग। एक काम कीजिए, मेरी बहू की कोख में जो बेटी पड़ रही है उसे कोख में ही खत्म कर दो। मगर पैसे थोड़े ज्यादा लगेंगे। पैसे, पैसों की चिंता नहीं है, पैसे जितने भी होंगे मैं दे दूंगा। नहीं, ऐसे मत करो, मेरी बच्ची को मत मारो, मत मारो मेरी बच्ची को, मत मारो। आखिर क्या दोष था उस मासूम का? क्या उसका दोष ये था कि उसने एक बेटी के रूप में जन्म लिया है? आखिर कब कब एक स्त्री को पुरुष के समान दर्जा दिया जाएगा? ये आपने पहले भी कहीं सुना होगा। ये कहानी भले ही पुरानी हो मगर सोच आज भी वही है। पहले तो बेटी को जन्म होने के बाद दूध में डुबोकर मार देते थे, पर आज आज सोच इतनी बद से बदतर हो गई है कि बेटी को जन्म होने से पहले ही माँ की कोख में मार दिया जाता है। मैं सीता हूँ, मैं अपनी पवित्रता साबित करने के लिए अग्नि परीक्षा दूंगी। मेरा अपहरण करने वाला पुरुष और मुझ पे शक करने वाला ये समाज, मेरी कोई गलती नहीं लेकिन लोगों की सोच गलत है, इसीलिए मैं अग्नि परीक्षा दूंगी। सुनो ना, अभी कुछ ही दिनों में हमारी शादी होने वाली है। हाँ, कुछ ही दिनों में हमारी शादी होने वाली है। अगर तुम बुरा ना मानो तो मैं तुमसे कुछ पूछना चाहता हूँ। हाँ बोलो ना, मैं सुन रही हूँ। तुम्हें बोलो, तुम्हें शादी से पहले अपना वर्जिनिटी टेस्ट करवाना पड़ेगा। क्या वर्जिनिटी टेस्ट? तुम्हें मुझसे प्यार नहीं, तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं? मुझे तुमसे प्यार भी है और तुम पर भरोसा भी, लेकिन शादी से पहले तुम्हें ये टेस्ट करवाना ही पड़ेगा। प्यार भी है, भरोसा भी है, फिर भी एक औरत के चरित्र पर तुम इस तरह शक कर रहे हो? पहले
जमाने में तो सीता को अग्नि परीक्षा देनी पड़ी थी, पर आज आज तो न जाने स्त्रियों को कौन कौन सी परीक्षाएं देनी पड़ती है। आखिर क्यों सारे सवाल सिर्फ औरतों से किए जाते हैं? मर्दों से तो कोई कुछ नहीं पूछता, उनसे तो कोई सवाल नहीं करता। माफ करना लेकिन मैं वर्जिन नहीं, इसीलिए नहीं कि मैं किसी के साथ रंगरेलिया मना के आई हूँ, मगर इसीलिए क्योंकि ऐसी सोच हर रोज मेरे चरित्र का बलात्कार करती है। रामायण काल में भी सीता को अपनी पवित्रता साबित करने के लिए अग्नि परीक्षा देनी पड़ी थी, और आज आज एक नारी को दहेज के नाम पर, परिवार के नाम पर, अपनी पवित्रता के नाम पर न जाने कौन कौन सी परीक्षाएं देनी पड़ती है। दुष्यासन, पेश करो बड़ी सभा में उस पांचाली को। इसने हमें अंधे का बेटा अंधा कहने की जरूरत की है। दुष्यासन, बड़ी सभा में इसका चीरहरण किया जाए। छोड़ो मुझे, छोड़ो। ओहो, जाने मन कहाँ चली? शर्म नहीं आ रही तुम्हें एक लड़की को छेड़ते हुए? नहीं, बिल्कुल नहीं आती। क्यों, तुम्हारे घर में माँ बहन नहीं है? माँ बहन तो है लेकिन तेरे जैसी छमिया नहीं है। छोड़ो, छोड़ो मुझे। ऐसे कैसे छोड़ दूँ? छोड़ो। तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तूने मुझे थप्पड़ मारा, अब देख मैं तेरे साथ क्या करता हूँ। आखिर क्यों पत्नी की गलती की सजा हमेशा पति को दी जाती है? क्यों लोग पत्नी को पति की जागीर समझते हैं? आखिर क्या गलती थी मेरी, ये लड़के क्यों नहीं समझते? क्यों इनके पैर की सिर बंद करवाने के लिए इनको इनकी माँ बहन की याद दिलानी पड़ती है? महाभारत काल में भी जब पांचाली का चीरहरण हुआ तब भी सब चुप थे, और आज आज जब एक नारी पर अत्याचार होता है तब भी सब चुप है। ना उस वक्त कोई नारी का महत्व समझ पाया था, ना इस वक्त कोई समझ पाया है। अतुलम तत्र तत्तेजः सर्वदेव शरीरज एकस्थम तद्भू नारी व्यापत काल त्रयम विशा, अर्थात सभी देवों से उत्पन्न हुई और तीनों लोकों में व्यापक। वह अतुल तेज जब एकत्रित हुआ तब वह नारी बनी। पहले की बात है, हर औरत की एक ही कहानी, बच्ची के रूप में जन्म लिया, स्कूल पढ़ाई में बचपन बीत गया, जवानी में माँ बाप का घर छोड़ पराये घर भेज दिया, बाकी की जिंदगी सास ससुर की सेवा में गुजार दी, जब कुछ न बचा जिंदगी में तो पति की लाश के साथ उसकी आत्मा को भी जला दिया। बचाओ मुझे, बचाओ, मदद करो मेरी, छोड़ो मुझे। बहुत घमंड है ना तुमने, तुम्हें अपने इस खूबसूरती पर। अगर तुम मेरी नहीं हो सकी तो मैं तुम्हें किसी की नहीं होने दूंगा। आखिर तुम समझते क्यों नहीं, मैं नहीं करती तुमसे प्यार, छोड़ो मुझे, मदद करो मेरी। आने जा रही हूँ मैं। अरे रुको, तुम मत जाओ, फालतू में तुम्हारा नाम आएगा और तुम फंसोगी। आखिर कब तक, कौन बदलेगा इस किसी पिटी पुरानी सोच को? किसी को तो आगे आकर बुराई के इस रावण को मारना ही होगा। जब तक एक औरत खुद की मदद खुद नहीं करेगी तब तक उसकी मदद और कोई नहीं करेगा। औरत को आत्मनिर्भर बनना होगा, उसे खुद की मदद खुद करनी होगी, उसे इस गंदी सोच से, समाज से, अपनों से लड़ना होगा। नारी प्रीत में राधा बने, गृहस्थी में बने जानकी, काली बन के शीश काटे जब बात हो सम्मान की। नहीं करेंगे, नहीं करेंगे, उन्हीं सोच का शिकार हम नहीं बनेंगे। नहीं बनेंगे, नहीं बनेंगे, बुरी सोच का शिकार हम नहीं बनेंगे। ना समाज बुरा है, ना लोग बुरी है, तो लोगों की सोच कौन बदलेगा, कैसे बदलेगा? हम यही सोच के चुप हो जाते हैं। बुराई की सोच को बदलने के लिए हमें खुद को बदलना पड़ेगा, तब जाके ही समाज बदलेगा। मुझ नहीं तो क्या हुआ, मिट्टी से मर्द पैदा किया है, मत समझो कमजोर हमको, हमारे इस दूध के बल पे ही तुमने देश आजाद किया है। नारी में है शक्तिशाली, तो क्यों बने नारी बिचारी? मैं समय हूँ, मैं उजालों में भी रहूंगा और अंधेरों में भी, मुझे अगर कोई बदल
What a great work of thought and art. Up next we have BSPB Polytechnic College with their topic Saathi Haath. Participants, participants, are you ready? Your performance time starts now. साथी रे, देखो देखो देखो, इस मोबाइल में क्या चलत है? जी अम्मा, हाँ हम ओयो में है, ना ना ना, ओयो नहीं, मेट्रो मेट्रो मिली
रात बढ़ाना साथी रे, साथी रात बढ़ाना साथी रे। अरे बिटुआ कुछ बोल के तो दिखा। हमरा बिटुआ बिहारी बोलेगा। नानू के लसी कगे कर्नाटका ते होगा डंडे। हमारा बिटुआ कन्नड़ कब से बोलने लगा। हमरा बिटुआ कर्नाटका के मजदूरी करेगा। बोल बिटुआ, हमरा बिटुआ कन्नड़ ने भोजपुरी बोलेगा। वो गुजरात जाई ने पानी पूरी वेगी। मैं पवित्र हूँ, पवित्र हूँ, पवित्र हूँ। पानी पूरी। अब हमरा बिटुआ पानी पूरी बेचेगा। साथी हाथ बढ़ाना साथी रे, साथी हाथ बढ़ाना साथी रे। अरे ओ शांता, ओ पुल का काम निपटा का? वो सब तो ठीक है, लेकिन तूने वो मछली का सुना का? कौन सी मछली? अरे एक मछली पानी में गई छप्पा। दो मछली पानी में गई छप्पा। अरे ऐसे नहीं होते। कैसे होते? एक पुल बिहार में गिरा, दूसरा पुल महाराष्ट्र में गिरा, तीसरा पुल राजस्थान में गिरा, पुल मोरबी में गिरा। साथी हाथ बढ़ाना साथी रे, साथी हाथ बढ़ाना साथी रे। सुनने में आया है भारत सरकार का मेरी इंडिया और मेक इन इंडिया योजना का सपना साकार होने जा रहा है। कौन सी योजना? आवास योजना, मुख्यमंत्री योजना, प्रधानमंत्री रोजगार योजना, आत्मनिर्भर भारत योजना, गरीब कल्याण योजना, जीएसटी बढ़ाओ योजना, उज्ज्वला योजना, बांग्लादेश रोहिंग्या योजना। रोहिंग्या योजना कब पैदा हुआ बे? हम्बा हम्बा रम्बा रम्बा कम्बा कम्बा डम्बा डम्बा हम्बा हम्बा। साथी हाथ बढ़ाना साथी रे, साथी हाथ बढ़ाना साथी रे। अरे मोरी भैया, ये सब टीवी में कहाँ चलत है? सरकार ने ये सब परमिशन दे दी है का? डल गया दिन, हो गई शाम, पहली वंदे भारत को हरी झंडी दिखा दी है। अब 10वीं वंदे भारत को भी हरी झंडी दिखा दी है। अब 30वीं वंदे भारत को भी हरी झंडी दिखा दी है। अब तो 40वीं वंदे भारत को भी हरी झंडी दिखा दी है। सिक्किम भारत श्रेष्ठ भारत। साथी हाथ बढ़ाना साथी रे, साथी हाथ बढ़ाना साथी रे। देखो देखो देखो, ये सब भारत में का चलत है? वाओ मालदीव की ब्यूटी। हमका भी मालदीव जाना है। वो छोड़, हम लक्षद्वीप जाएंगे। वहाँ का है बे? अरे सब बोलते लक्षद्वीप जाना है, लक्षद्वीप जाना है। तभी तो हमरा मरद वहाँ हमको हनीमून के लिए लक्षद्वीप लेके जाने वाले। कौन सा वाला मरद? हमारा भारत तो विश्व गुरु है। ये तो मणिपुर का है। मणिपुर के औरतों के साथ निकाह हो रहा है। बचाओ मुझे, बचाओ, उन लोगों ने मेरे कपड़े फाड़ दिए। कपड़े फाड़ने की क्या बात करत हो, वो तो आजकल फैशन में है ना। ये देखो हमरे मरदवा ने हमरे कपड़े फाड़ दिए। मणिपुर में औरतों को लूटा जा रहा है। अरे लूटने की क्या बात कर रहे हो,
अभी कल ही परसों जब टमाटर से भरा हुआ टेम्पो पलट गया था ना, तो वहाँ भी लोगों ने टमाटर लेने के लिए लूट मचा दी थी। अरे कोई सुन रहा है क्या? सुनो मुझे। आ, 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 आ। साथी हाथ पड़ा, साथी रे, साथी हाथ पड़ा, साथी रे। बिटवा, बिटवा कुछ बोल, बिटवा। बिटवा मेरा बिटवा कुछ बोल क्यों नहीं रहा? मैं मेरे बिटवा को सरकारी अस्पताल ले गई थी, ऑक्सीजन की कमी होने की वजह से वो मर गया। मेरा बिटवा पुल के नीचे आके दबकर मर गया। मेरी 3 महीने की बेटी, मैं जब मजदूरी करने गई थी तब मेरी बेटी को उसके चाचू के पास छोड़ के गई थी, पर उस जवान ने मेरी 3 महीने की बेटी के साथ बलात्कार कर दिया, मेरी बेटी मर गई। बिटवा, ओ बिटवा, तेरा बिटवा पुल टूटा और उसके नीचे दब के मर गया। मुन्ना, मुन्ना, मुन्ना तू छोड़ क्यों नहीं रहा? So now let me invite the participants from MUIS, Mahisana Urban Institute of Sciences. And the title of the skit is Atyachar. So let's welcome the participants of MUIS. Yes, sir. Your time for the performance starts now. Suno, suno, re, suno, suno, re, suno, suno, re, suno, suno. Bhagyavan, meherban, qadardaan. Ye hai kahani, jisme na tha koi raja, par na thi koi rani. Ye hai kahani, bahut purani. Hai jaani pehchani, lekin phir bhi anjaani. Suno, suno, re, suno, suno. Papa, papa, mujhko budget mein kitab se paise chahiye. Kya? Tu ladki hai, padhai likhai tere bas ki baat nahi. Ja, kaam kar apna. कहाँ गई थी? मम्मी के घर गई थी। अब देखो तो मम्मी मम्मी मना किया है, फिर भी मम्मी मम्मी, आज के बाद गई तो वापस मत आना। पर वो मेरी मम्मी है। उससे जब लड़ाई तू मेरे सामने बोलेगी? कहाँ चली, हमें भी तो साथ ले चलो। प्लीज जाने दो मुझे। ऐसे कैसे जाने दो, जाने मन। मैं समाज हूँ समाज, मैं चेहरा हूँ तुम्हारा, आईना हूँ मैं। हाँ वो मैं हूँ जो एक राह चलती लड़की को छेड़ता हूँ। हाँ वो मैं हूँ जो एक लड़की को स्कूल जाने से रोकता हूँ। हाँ वो मैं ही हूँ जो एक पत्नी को मारता हूँ। हाँ वो मैं हूँ जो एक बेजुबा बच्ची को उसकी माँ की कोख में मार देता हूँ। हाँ वो मैं हूँ जो एक लड़की के पंख काट देता हूँ। यह है समाज, ये वो समाज है जो मैं हूँ, जो आप है, हम सब है। पर अब वक्त है इस समाज में परिवर्तन लाने का। हो रहा लड़कियों पर अत्याचार, हो रहा लड़कियों पर अत्याचार, क्या यही करे हम लड़कों पे प्रहार? झेल पाएंगे वो इसका भार? तो आइए देखते हैं गंगा की वो उल्टी धारा, जिसमें लड़की नहीं, जी हाँ लड़की नहीं, पर लड़का है मारा मारा। क्या ढूंढ पाएगा वो सहायता का किनारा, क्या मिल पाएगा उससे सहारा? सुनो सुनो रे, सुनो सुनो। मम्मी पापा, आज मुझे नौकरी मिल गई। अरे वाह बेटा, इस खुशी में तो पूरे गांव में मिठाइयां बंटवाएंगे। अरे वाह बेटा, तूने तो तेरी माँ का नाम पूरे गांव में रोशन कर दिया। रुको, मैं अभी भैया को बता के आती हूँ। ओए क्या कर रहा है तू? मैं पढ़ रहा हूँ। और ये किताब, ये किताब कहाँ से लाया? जी वो मैं अपने दोस्त से मांग के लाया। ये सब छोड़, अब चूल्हा चौका संभाल जा। क्यों?
मुझे भी पढ़ना लिखना है, मुझे भी एक बड़ा इंसान बनना है। क्या पढ़ना लिखना मेरा अधिकार नहीं? अधिकार नहीं, अधिकार नहीं। चल चल, बड़ी बड़ी हांकना बंद कर और काम कर। पर मुझे भी तो एक मौका दो, मैं भी नौकरी कर सकता हूँ। नौकरी और तू करेगा, मेरी बराबरी करेगा, इन लड़कियों की बराबरी करेगा। रुक, मैं अभी मम्मी पापा को बता के आती हूँ। ये देखो आपका लड़का क्या गुल खिला रहा है, पढ़ना चाहता है, मेरी बराबरी करना चाहता है, इन लड़कियों की बराबरी करना चाहता है। अरे ओ छोकरे जी, पापा ये क्या सुन रहा हूँ मैं? जो जरूरत मैंने नहीं की वो तू करेगा। पर पापा, पढ़ना लिखना मेरा सपना है। तू चुप कर, जाकर चूल्हा संभाल। पर माँ, हर छोटे बच्चे का जन्मसिद्ध अधिकार है पढ़ना। अगर मैं तुझे पढ़ाने नहीं की तो तेरे दहेज के पैसे कौन देगा? पर माँ, चुप, जाकर चूल्हा संभाल। लड़का लड़की में इतना भेदभाव क्यों? मुझे भी पढ़ना है, मुझे भी पढ़ना है। बार बार अत्याचार क्यों करते हो ही परवाह, बार बार अत्याचार क्यों करते हो ही परवाह। हे भगवान, आज तो मेरे जमाई की रिपोर्ट आने वाली है। वैसे इस घर में दो दो बेटे हैं, एक तो लक्ष्मी भेजो इस घर में। अरे भाग्य लक्ष्मी, तुम चिंता मत करो, देखना इस बार घर में लक्ष्मी ही आएगी। तुम तो चुप ही रहा करो, ना तुमसे हुआ है ना तुम्हारे जमाई से होगा। जमाई की रिपोर्ट आ चुकी है, आपके जमाई की कुंभ में बेटा है। क्या फिर से? नहीं, मैंने बोला था ना तुझे कि तू बेटी पैदा करना, तू फिर से बेटा पैदा करेगा। मैं समाज को क्या मुंह दिखाऊंगी? मुझे पता है मिसेस ठाकुर के यहाँ पे तो दो दो बेटियां हैं, और मेरे पास एक ही उपाय है, मुझे तेरी को पुचार नहीं पड़ेगी। नहीं सासू माँ, ऐसा मत कीजिए, आखिर एक बेटा भी तो बेटी जैसा ही होता है। ये कैसी नाइंसाफी है, ये कैसा जुनून है? मैं भी आपका बेटा हूँ, आप ही कुछ कीजिए। तेरी सास मुझसे बोली, तू गलती है मेरी, तुझ पर जिंदगानी गिल्टी है मेरी, बेटे की शक्ल में बेटा तू तो निकला। शा, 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 शा। बार बार अत्याचार क्यों करते हो ही परवाह, बार बार अत्याचार क्यों करते हो ही परवाह। अजी सुनते हो? अजी बोलो। जाकर जरा देखो बिट्टू तैयार हुआ कि नहीं, उसे लड़की वाले देखने आने वाले हैं। ठीक है। और जाकर किचन में हेल्प भी कर देना। ठीक है। अरे बेटा तुम तैयार हो गए? हाँ पापा। अरे वाह, मेरा बेटा क्या लग रहा है, छोटा है। नजर का टीका लगा दूँ? अरे कोई बात नहीं बेटा, पहले लड़का तो देख लो। हाँ हाँ बिट्टू, बेटा से ना चाय लेकर आ। लाया। लीजिए लीजिए चाय। चाय में शक्कर बहुत ज्यादा है बेटा, तुम खाना वाना तो बना लेते होंगे? हाँ हाँ। और तुम्हें काम भी करना आता होगा? हाँ हाँ। सिलाई भी आती होगी ना? हाँ हाँ। वैसे देखो शादी के बाद पूरा घर तुम्हें ही संभालना है। हाँ हाँ। बेटा जरा चल के तो दिखाना, जरा हम भी तो देखें आपके लड़के में कोई खोट तो नहीं। तो बेटी कैसा लगा तुम्हें लड़का? वैसे तो रामू का टाइप है पर चलेगा, तुम्हें रिश्ता पक्का समझो। ऐसे कैसे बहन जी, पहले जरा दहेज की बात तो कर लो। दहेज? देखो आपका लड़का 40 किलो का तो है ही, तो 20 लाख तो दहेज बनता है। 20 लाख? और हाँ मम्मी, मैं ऑफिस बस से नहीं जाऊंगी। हाँ, और एक अच्छी वाली कार भी चाहिए। अच्छा ठीक है बहन जी, आखिर लड़के वाले हैं, दहेज तो देना ही पड़ेगा, मंजूर है। मैं भी इंसान हूँ लेकिन लड़का हूँ ना, इसलिए आज मेरी कीमत लगाई गई। आखिर कब तक लड़के वालों को दहेज के नाम पर लूटा जाएगा, आखिर कब तक? बार बार अत्याचार क्यों करते हो इन पर बार, बार बार अत्याचार क्यों करते हो इन पर बार। मार्केट में नया माल आया लगता है। देखे जब भी कोई लड़का देखो मेरा दिल दीवाना बोले ओले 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 ओले। दूर रहो मुझसे, इतने करारे माल से दूर कैसे रहे? तुम्हारे घर पे बाप भाई नहीं है क्या? बाप भाई तो है। मैम वहाँ कुछ लड़कियाँ हैं, वो मुझे छेड़ रही है। अरे छेड़ेंगी क्यों नहीं, छेड़ने वाला माल जो है। तुझे पता नहीं लड़के खुले तिजोरी की तरह होते हैं, अगर रात को निकलना था तो अपनी बहनों को साथ में लेकर निकलता। ये क्या हो रहा है हम लड़कों के साथ, आखिर कब तक हमारे स्वाभिमान हमारी आजादी पर ऐसे वार किए जाएंगे, आखिर कब तक, आखिर कब तक? बार बार अत्याचार क्यों करते हो इन पर, बार बार
लाख रुपए और एक कार। क्या गुनाह है मेरा, क्या गुनाह है मेरा? मुझे बीच रास्ते पर छेड़ा गया, क्या गुनाह था मेरा, क्या गुनाह था मेरा? ये क्या हो रहा है मेरे साथ, ये क्यों हो रहा है? समाज देख, ये है तेरा जवाब। पहचान इन तीन लड़कियों को, ये वही तीन लड़कियां हैं जिन पर तूने अपनी ताकत में के नशे में आकर हर दम अत्याचार किया, जुल्म किए, मारा, पीटा, स्कूल जाने से रोका। अब तक औरतें सहती आई है पर अब और नहीं, बस अब और नहीं। हाँ, अब और नहीं, अब और नहीं। मैंने देखा है सदियों से लड़कियों पे होते हुए अत्याचार को, किसी पे दादागिरी है करते तो किसी पे हुकूमत चलाते। बहुत आसान लगता होगा सबको, खुद को उनकी जगह पे रख के देखो तब पता चलेगा कि कितनी डरी हुई है वो, कितनी सहमी हुई है वो। मैं समाज हूँ, समाज मैं तुम हूँ, तुम सब हूँ। मुझे बदलना है, मेरी सोच को बदलना है तो तुम्हें बदलना होगा, तुम्हारी सोच को बदलना होगा, तभी मैं, तभी मेरी सोच बदलेगी, तभी समाज बदलेगा, तभी समाज बदलेगा। What an amazing act it was. Up next we have Department of Computer Science with their topic Gandhi is back. Participants, are you ready? Your performance time starts now. अरे भाई, इतने सारे डिग्रियां होने के बावजूद भ्रष्टाचार के कारण मुझे जॉब नहीं मिला, अब घर जाके क्या मुंह दिखाऊंगा? क्या करे भाई, हम आम आदमी है, हमारी किस्मत पे यही लिखा है, चलो चलते हैं। अरे बाबू, अच्छा है, अच्छा है कि बाबू आज यहाँ नहीं है, वरना देश के इन हालातों को देख के वो रो देते। नहीं भाई, मैं दुआ करता हूँ कि बाबू वापस लौट आए, आपके बच्चे आपको पुकार रहे हैं, आपके सिवा हमारी सुनेगा कौन? हम आम आदमी है, हम आम आदमी है। हाँ भाई, हम आम आदमी जो ठहरे। मेरी 150वीं जन्म जयंती पर आप सब लोगों ने स्वच्छता ही संकल्प हमारा ये नारा देकर स्वच्छ एवं समृद्ध भारत लेना चाहते हो, तो मैं देखता हूँ कि आप सब लोगों ने इतना कचरा कहाँ कहाँ साफ किया। Thank you.
तुम्हारा दिल समझदार है। चलो आगे निकल जाओ, इतना मदद मेरा। निकल जाओ यहाँ से, कितनी बार का है फिर भी बार बार चले आते हो। पर बेटा हमें स्टोर रूम में तो रहने दो। स्टोर रूम में वहाँ तो मेरा कुत्ता सोता है। आज आज मुझे अफसोस हो रहा है कि काश मैंने कुत्ता पाला होता, कि काश मैंने कुत्ता पाला होता। माँ और बाप से भी ज्यादा कुत्ता प्यारा लगता है मुझे तो, और रिश्ते से आज का सहारा लगता है। पहले सब लोग मिलकर घर को आश्रम बनाते थे, आज सब लोग हर कहीं वृद्धाश्रम बनाते हैं। पूछता हूँ सीने में तुम्हारे दिल धड़कता है, ये मेरा दिल समझता है तुम्हारा दिल समझता है। अरे भाइयों और उनकी बहनों, मैं आज एक ऐलान करना चाहती हूँ, अगर हमारे जाति के लोगों की मांगे पूरी नहीं हुई तो मैं आजीवन केवल 5 दिन की भूख हड़ताल करूंगी और टॉयलेट में वड़ा पाव और केला रखवाऊंगी। अगर हमारे जाति के लोगों की मांगे पूरी नहीं हुई तो मैं पूरा देश चला दूंगा। अरे मुझे समझ नहीं आ रहा इन लोगों को कौन से तेरे में बिच्छू ने काटा है। अरे पहले धर्मों में बांटा दे और भारतीयों में बांटा, मगर मगर सचनी कहा है किसी ने कि ऐसा बार बार नहीं मिलता। अरे ये गांधी जो ढूंढ रहा तुझा सरदार नहीं मिलता, अरे ये गांधी जो ढूंढ रहा तुझा सरदार नहीं मिलता। जब मैंने ढूंढा यहाँ नेता वो हुआ ये गिला, सरदार मिला देश के चोराए पर खून आज रो रहा गांधी। पहले तो एक दिन ना थे यहाँ हर कोई दुनिया, इनकी ही वजह से देश में दंगा भड़कता है, ये मेरा दिल तुम्हारा दिल समझता है। अरे बोलो राधे माँ की, अरे बोलो राधे माँ की, अरे जय हो राधे माँ। बस भक्त जनो बस, मैं दुर्गा हूँ, मेरी पूजा करो, मैं तुम्हारे सारे पाप कर लूंगी। आओ आओ ना, अरे तुम भी आओ। अरे सच कहा है राधे माले, जो एक रात इनके साथ बिताता है वो कई रातों सो नहीं पाता। यहाँ तो आनंद ही आनंद है। न राधे माँ न आशा राम न नित्यानंद चाहिए मुझे इस देश में, फिर से विवेकानंद चाहिए सभी के दिल को छुआ, जिसने वो ग्रंथ गीता है, जिसने अपने आयामों से सभी आतंक को जीता है। एक दूजे को मारो ये कौन सा धर्म कहता है, ये मेरा दिल समझता है तुम्हारा दिल समझता है। अगर आज इकबाल यहाँ होता तो ये सब देखकर यही कहता, कैसे
मगर जाते जाते इतना जरूर कहूंगा, जब मेरी भारत माँ पे कोई संकट साले आएगा, लाठी पकड़े दिया ताने, बापू आएगा, बापू आएगा, ये तो पता नहीं क्या दूसरे जन्म में पाएगा, आज माँ के तो जन्म मिले, उसको बाहर के मर जाएगा, बाहर के मर जाएगा। अरे तुम लोग तो सिर्फ गालियाँ देते हो, देते हो ना? अरे तुम लोग तो सिर्फ गालियाँ देते हो, जब जब मेरा देश का युवन राम अटकता जाएगा, जब जब मेरे देश की खुद को कोई ऐसा डर सताएगा, मोहनदास करमचंद कहते हुए ये गांधी बापू आएगा, ये गांधी बापू आएगा, क्योंकि ये मेरा दिल समझता है तुम्हारा दिल। Let's welcome the student participants from V.V. Patel College of Engineering, Ganpat University. The title of the skit is Bharat Jodo. So, dear students, you are having 3 minutes to set your property. Fast. So ready? So your time starts now. एक और एप्पल नहीं, एक और अब्दुल कलाम।
Butterfly, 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 butterfly.
અમેરિકા થી જો બાઇડન અને ઇટલી થી મેલોની પીએમ મેલોની જેવી બંડી કા મોસમ થા આઈ ઇટલી કી રાની સૈયા કેસે ઉને સમજાય સાજનિયા કે મન મે અભી जाने बलमा घोड़े पे क्यों सवार है जाने बलमा घोड़े पे क्यों सवार है Outstanding performance. This surely gave us goosebumps. Up next, we have Institute of Physiotherapy with us with their title, Society's Mirror, a Comic Reflection on Gender. Guys, you have 3 minutes for property setup.
गई? तुझसे अभी तक एक काम ठीक से नहीं हुआ, लड़की वाला आने वाले, बेटे की शादी है और तू काम जो निकम में निकल लेगा बैठे बैठे गप्पे लगा रहा है। तभी तो मैं सोचू सुबह से मेरी बेइज्जती क्यों नहीं हुई। ये सब छोड़ो, समनी जी से फोन करके पूछो लड़की वाले कहाँ पहुँचे। अब आई हो तो फोन ही पकड़ा दो ना। मन तो करते है तुझे किसी को पकड़ा दूं। देखा इतनी अच्छी किस्मत का हमारी। और समनी जी कहाँ पहुँचे आप? लड़की वाले आ गए। अरे इतनी भी क्या गलती है, हाय तो सुननी है, थोड़ी देर बात सुन लेना। कंजूस जैसी तो शक्ल है, कम से कम बात तो पकड़ी ना किया करो। चलो सब्जी लेने गए, बस अभी आते ही होंगे। छोड़ो ये सब, और बेटे कुछ अपने बारे में बताओ। वैसे कुछ खास नहीं, लेकिन मेरा फेवरेट गेम तो गोल्फ है। गोल्फ? अरे बेटी तुम्हारा फेवरेट गेम तो वो था ना, बंदर के साथ साथ लगा के जुए गिनना। पापा आपको पता नहीं मेरा फेवरेट गेम गोल्फ क्यों है? क्योंकि एक जमाने में मेरी मम्मी गोल्फ की मास्टर हुआ करती थी। कौन, मैं? जी मम्मी आप। बेटा इतना बड़ा झूठ बोलने से पहले एक बार बता दिया कर। छोड़िए ये सब, नादान है। आप बताइए अपने बेटे के बारे में कुछ। बड़ा ही होनहार है हमारा बेटा, चाय बड़ी अच्छी बनाता है। हाँ कभी कभी शक्कर की जगह नमक डाल लेता है, लेकिन चाय बड़ी अच्छी बनाता है। और हाँ इंस्टाग्राम पे अच्छे अच्छे रील्स भी है इसके, पूरे 10,000 फॉलोअर्स है इसके। और बेटा तुम बताओ तुम क्या क्या काम कर लेते हो? मैं तो बस वही कर लेता हूँ जो मम्मी जी कहती है। चलो कुछ काम की बात करते हैं। अजी पैसों के मामले में तुम मर्दों का क्या काम? देखिए सीधी सी बात है, हमारी बेटी हीरा है, हीरा गवर्नमेंट जॉब है इसकी। 25 लाख से 1 रुपया कम नहीं लेंगे, और दहेज के सब खिलाफ है हम। जिनको देना होता है वो हमेशा खिलाफ ही होते हैं। आशु बैग लाओ। वैसे भी लड़के वालों को झुकना ही पड़ता है। चलिए फिर शादी शुरू करते हैं। विष्णु मंगलम गरुड़ध्वज मंगलम पुंडरीकाक्ष मंगलाय विष्णु। मम्मी। अरे बेटे तो पराया घर होते, उन्हें तो पराये घर जाना ही होता है। माँ तू क्या हो रहा है, तू भी जा छोटे वाले के साथ। अरे ओ सासुर जी
जी मेरे बच्चों को बचा लीजिए। क्यों? अरे थोड़ी सी मार खा लीजिए, आपको तो पता ही है ये काम कितनी मेहनत से होता है। अरे छोटे मालिक रोना मत, आजकल के लड़के सुरक्षित नहीं है, चलो डॉन के पास जाकर दहेज का लोन मांग लेते हैं। 5 years later. कहा थी तुम अब तक? रात के 12 बजे है, ये कोई वक्त है घर पे आने का? मैं मीटिंग में बिजी थी, थक चुकी हूँ, पानी लाओ। एक तो पूरे दिन करवा चौथ का व्रत रखो, एक केली लाओ और ऊपर से पानी लाओ। लो पानी। मैं तुम्हारे लिए साड़ी लेके आया हूँ, वो भी 200 रुपए की, चोर बाजार से। अरे वाह, तुम कितने अच्छे हो, लेकिन दान में कुछ काला लगता है। वो मुझे ना एक सूट पसंद आया था, 10,000 का ही है। 10,000? क्यों, ज्यादा है? नहीं बेबी, चलो शॉपिंग। अरे रुको रुको, मुझे थोड़ा मेकअप तो कर लेने दो। अरे तुम्हें मेकअप की क्या जरूरत? क्यों, मैं बिना मेकअप भी इतना स्मार्ट लगता हूँ? तुम्हें प्लास्टिक सर्जरी की जरूरत है। रखो अपना सूट, मुझे नहीं चाहिए अब। वो सब छोड़ो, मेरी बेटी कहाँ है? बेटी नहीं बेटा है वो हमारा। बेटी बेटा जो कहाँ है वो? होगा यहीं कहीं। बहुत प्यार रखती है और मैं इसके खिलाफ एक शब्द नहीं सुनूंगा। अच्छा, पड़ोसन का धन्यवाद तो करना ही पड़ेगा मुझे। पहले तो ये लड़का पैदा कर दिया और वो लड़का पड़ोसन को मामा बुलाता है। अरे अरे, इसमें मेरी क्या गलती है? तुम्हारा बेटा मेरे घर आके बोलता मम्मी मम्मी घर चलो ना, बेचारे पापा अकेले होंगे। तुम्हारी तो मम्मी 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 तो जैसा कि आप लोगों ने देखा, अब तक जो अत्याचार लड़कियों पर हो रहे थे वो समय का भैया उल्टा पुल्टा होने के कारण अब हम लड़कों पर हो रहे हैं। जी हाँ, ये कलयुग है, यहाँ कुछ भी हो सकता है। क्या बता, आपके बाजू में बैठी महिला भी आपके खिलाफ साजिश रच रही हो? जी हाँ। अरे बाबू भैया, ये लड़कियों का नहीं कर्मा का चक्कर है, जैसी करने वैसी पढ़ने। समय जब पलट जाए तो सब पलट के रख देता है। न लड़का ऊपर है न लड़की कम है, दोनों में ही कुछ काट दिखाने का दम है। लड़कियों को ना समझो बात, यही है जीवन का आधार। आपकी लालसा है बेकार, बिन बेटी या बिन बेटे ना चले संसार। आइए समाज में फैले इस भेदभाव की बीमारी को मिटाते हैं। धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच। Now, the next kit will be presented from SKPCR, Faculty of Pharmacy, Ganpat University. And the title of this kit is Bhayanak Mukhota. Please note. So the students from SKPCR requested, if you need any property on the stage, please start your time, please. So your time starts now. बहनों, भाई बंधु, भेरुओ, भूराओ, बकाओ, आप सब ने मारा वंदन। नमस्कार, सलाम अलैकुम, सश्री अकाल अने जय जिनेंद्र। आम तो मारो परिचय आखी दुनिया ने छे।
મારો ચહેરો તો આખી દુનિયા જાણે છે, કારણ કે હું એ ભયાનક ચહેરાનો મોહરો છું. આજે છાપાઓમાં, ટીવીઓમાં, ચોર ચટારીઓમાં જેની ચર્ચા ચાલી રહી છે, એ ભયાનક ચહેરાને આજે હું તમારી સમક્ષ લાવી રહી છું. હજારો લોકોનો ભોગ લઈ ચૂકેલા એ ભયાનક ચહેરાને મને તમારી સમક્ષ લાવતા ડર લાગે છે. શું તમને લાગે છે? વીમો તો કરાયો છે ને? બાબાજી કી બૂટી લા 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 લા
बाबा आए हैं। वंदनीय सुखदाता शांतिदाता परम पूज्य श्री महाराज आपने तो विशेषणों की डिक्शनरी खोली आप શું અહીં શું કરો છો આપનું સ્થાન તો સંસ્કાર ને આસ્થા ની ચેનલ પર હોવું જોઈએ બચ્ચે મે સાંભળી છે તેરાવે છે ધમકાવે છે મૃત્યુનો ભય દેખાડે છે આ મોક્ષનો માર્ગ તો મારે બતાવવાનો છે क्या छे भयानक चेहरो महाराज रेवा दो ने जोवा देने रेवा दो ने जोवा देने जोवा देने मेरे ढोलनास मेरे प्यार की धुन मेरे ढोलनास मेरी चाहती तो फिजा में बहेगी जिंदा रहेगी होके फना हमारा नेता कैसा हो ऐसे पटेल जैसा हो हमारा नेता कैसा हो ऐसे पटेल जैसा हो Such an amazing performance. Up next we have Center of Health and Applied Science with their title Bhoot Nagari.
Participants ready? Your performance time starts now. तो स्वागत है आप सभी का इस भूत नगरी में। जैसे इंसानों की दुनिया में बच्चे के पैदा होते हैं, माँ बाप कहते हैं मेरा बच्चा डॉक्टर बनेगा, मेरा बच्चा इंजीनियर बनेगा, अपना नाम रोशन करेगा। ऐसे ही भूत नगरी में भी कुछ ऐसा ही होता है। भूत नगरी में जब कोई बच्चा पैदा होता है तब उसके माँ बाप कहते हैं मेरी बच्ची बड़ी होकर मंजुलिका जैसी बड़ी भूतनी बनेगी। मेरे ढोलना सुन, मेरे प्यार की धुन, मेरे ढोलना सुन, मेरी चाहते तो फिजा में बहेगी। और ये है हमारी भूतनी, भूतनी गेंदा। अरे गेंदा नहीं, चंदा। हमारा खाना लाई। सॉरी पापा, भूल गई। पापा जी बोल। पापा जी। जी पापा। आगे नहीं, बिच्छू जी लगा, बिच्छू। जी पापा जी। बुला उठना कर। उन्हें जबान नहीं है क्या? है ना पापा। जबान लड़ाती है बदतमीज। सॉरी पापा। गलती करती है और फिर सॉरी बोलती है। अब से पहले सॉरी बोलूंगी फिर गलती करूंगी। अरे क्या होगा इस लड़की का, कुछ नहीं हो सकता, बेवकूफ की बेवकूफ ही रहेगी। अरे क्या हुआ चंदा, रो क्यों रही है? क्या हुआ, कुछ तो बोल। क्या हुआ, मेरा दिल बैठा जा रहा है। क्या हुआ चंदा, क्या हुआ? मैं कहां जा गई हूं? इस दुनिया में मेरी कोई वैल्यू ही नहीं है। बस अब बहुत हुआ, अब मैं भी डरावनी बन के दिखाऊंगी। तुमसे ना हो पाएगा बच्चा, रहने दो। हंसो हंसो और हंसे। हंसो मेरे सपनों में हंसो। एक दिन इन्हीं सपनों को मैं साकार करूंगी। बाद में मैं हंसूंगी, तुम रोओगे। 2 साल बाद यही मिलेंगे। है हिम्मत आएगा। लगा बैठ, लगा बैठ। राजू, ये राजू किधर है? पुत्रिया साला, ऐसिया किधर है? हाल काट बैठ के मस्त राजू को धोएगा। अभी नहीं, 10 बजे के बाद आना, अभी दारू का टाइम है। हम भूत है। जितेगा जितेगा जितेगा।
जनता के इस सेवक को आप सभी को प्रणाम। जनता के इस सेवक को आप सभी को प्रणाम। गणपत यूनिवर्सिटी अभी टॉप लेवल पे है, इसकी सुरक्षा करेगा कौन? मैं। गणपत का कैंपस टूरिज्म का सबसे बड़ा स्पॉट है, इसका प्रमोशन करेगा कौन? मैं। अगर मैं अपने वादों से मुकर गया तो मैं जिस भी गली से गुजरू वहां मेरा पुतला जला देना। जीतेगा वो जीतेगा, जकरा सिकरे जीतेगा। अरे इसको क्या डराएंगे, लाखों लोगों से झूठे वादे करता है, इलेक्शन के टाइम ये खुद डरावना है। ये नेता लोग भी हमसे कम नहीं, चल किसी और को डराते हैं। कहाँ थी रे तू? मैं लोगों को डराने गई थी। क्या सूप है? तू किसकी टीम में है बे? तुम्हारी। ये लड़की गधी की गधी ही रहेगी। भूतों का टाइम रात का होता है, रात का। और ये कैसे कपड़े पहने हैं? तेरा मेकओवर करना पड़ेगा। स्टूडेंट्स, सो जो वॉलंटियर्स है क्लीनर, तो उनको रिक्वेस्ट है कि स्टेज को थोड़ा क्लीन कर दीजिएगा प्लीज, जल्दी से जल्दी। स्टेज क्लीनिंग जो कमेटी है उनको रिक्वेस्ट है कि स्टेज थोड़ा क्लीन कर दीजिएगा प्लीज। तो अभी नेक्स्ट परफॉर्मेंस है IICDCS अहमदाबाद से, जिनके स्किट का टाइटल है मत भेदनी मानवता। सो द परफॉर्मेंस विल स्टार्ट वेरी सून, लेट द स्टेज बी क्लियर फर्स्ट, इट मे टेक फ्यू सेकेंड्स।
बस दो मिनट में स्टार्ट हो जाएगा परफॉर्मेंस, स्टेज थोड़ा खराब है, उसको साफ करने की वेट कर रहे हैं हम। यस, सो लेट्स स्टार्ट विद द परफॉर्मेंस मत भेदनी मानवता फ्रॉम IICDCS अहमदाबाद। द टाइम ऑफ योर परफॉर्मेंस स्टार्ट्स नाउ। તને જોઈ મે જાર થી તારા સિવાય કશું જોવા ના માંગે મન, દીપક આ જો મારો આઈએસ નો પત્ર આવ્યો છે, હું આઈએસ માં સિલેક્ટ થઈ ગઈ છું। અરે વાહ, આ તો સારા સમાચાર છે। હા દીપક,
અને આપણે કીધું છે કે ટ્રેનિંગ માટે મારે જવું પડશે. અરે ટ્રેનિંગ માટે જવું પડશે? દીપક, દીપક શું થયું? કઈ નઈ કઈ નઈ, તું ટ્રેનિંગ માટે જાઉં, ઘરે સારા સમાચાર આપ. હોસલાથી ભરે છે ઊંચી ઉડાન, ના કોઈ શંકા ના કોઈ થાક, પૂરા કરે છે નારીના દરેક અરમાન. અરે દીપક બેટા. હા મમ્મી. સપના બહુ ને ગયા ને ઘણો ટાઈમ થયો, એમનો કઈ સમાચાર આવ્યો? એને ગઈને એક વર્ષ થઈ ગયું છે હવે તો. અરે સપના ના રે. દીપક, હું આઈએએસ બની ગઈ છું, હવે હું મારી રીતે જીવન જીવવા માંગુ છું. હા, મને ખબર છે કે મને આઈએએસ બનાવવા માટે તમે બહુ મહેનત કરી છે, રાત દિવસ એક કરી અને મને આઈએએસની ટ્રેનિંગ માટે મૂકી છે. પરંતુ હું તમારી સાથે નહીં રહી શકું, મેં અહીં બીજા લગ્ન કરી લીધા છે. તમે તમારી રીતે જોઈ લેજો અને આટલી બધી મારી મદદ કરવા માટે તમારો ખૂબ જ આભાર. હંસલાહાલો ને હવે મોતીડા નહીં રે જડે, હંસલાહાલો ને હવે મોતીડા નહીં રે જડે. ના કરતા છોકરાઓનું અપમાન, પૂરા કરે છે ઘરના અરમાન, સહન કરી દુનિયાના અપમાન. આજના સમયમાં છોકરાઓ છોકરીઓ માટે કેટલું કરે છે, છોકરીના ઈચ્છા અને સપનાઓ પૂરા કરવા માટે રાત દિવસ મહેનત કરે છે, તો પણ અમુક છોકરીઓ આ વાતનો દુરુપયોગ કરીને છોકરાઓ જોડે અન્યાય કરે છે, અત્યાચાર કરે છે. અને એવું જ નથી રહ્યું કે આજના જમાનામાં એકલા અત્યાચાર જ થઈ રહ્યા છે. તમે સરહદ ઉપર કામ કરતા આપણા સૈનિકોને જોઈ લો, તે રાત દિવસ એક કરે છે, ઠંડી ગરમી એક કરે છે, તડકો છાંયડો વરસાદ સહન કરે છે, પોતાના પરિવાર બાપ દીકરા માતા પિતા પછી એમના છોકરાઓથી દૂર રહીને આપણી માટે લડતા હોય છે, પણ છતાં પણ એમની જોડે પણ આવા ભ્રષ્ટાચાર થતા જોવા મળે છે. કોઈ પ્રકારનો ભ્રષ્ટાચાર થાય છે તમારે જોવો છે? ચલો હું તમને બતાવું. પિતાજી આવી ગયા ઇન્ટરવ્યુ આપે.
આવી ગયો બેટા, શું થયું? નોકરી મળી ગઈ ને તને? ના પિતાજી, મને નોકરી ના મળી. કેમ, શું થયું? તે તારા પિતાશ્રી નું નામ ના આપ્યું? મેં તમારી ઓળખાણ કરાવી હતી એ વખતે. તો પછી શું થયું? એ વખતે ઇન્ટરવ્યુ ચાલ્યું રહ્યું હતું અને અચાનક એમને ફોન આવ્યો અને પછી એમણે કહી દીધું કે વેકેન્સી ફૂલ થઈ ગઈ છે અમારી. સમજી ગયો દીકરા, સરહદ ઉપર બલિદાન આપનારા અમારા જેવા વીરોનું આજના સમયમાં કોઈ મૂલ્ય નથી, પરંતુ પૈસા અને અમુક નેતાઓના ભલામણનું મૂલ્ય છે. આજના સમયમાં માણસના ભણતર કરતા પૈસાને વધારે મહત્વ આપવામાં આવે છે. Thank you very much. So now this is the end of first session, that is a skit. So as per schedule, please come back for mimicry. Thank you very much. Thank you. Thank you, judges. Thank you.